आप लोग आशा करता हूँ अच्छी होंगे, आएंगे पिएंगे और मस्त से एकदम बारिश का मजा लीजिए। पूरा एकदम पानी झमाझम बारिश हो रही है, एकदम पूरा मूसलाधार बारिश है। बारिश में दुकान का खोले हुए हैं, दुकान बैठे हुए हैं। किसी का तो आना जाना आए नहीं उतना, फिर भी मुझे अकेले में वीडियो बना लेते हैं, दर्शकों को कुछ मनोरंजन मिल जाए। तो आप लोग पानी में एकदम मस्त ही होंगे, आराम से खाइए पिए और आराम से कम्बल में घुस जाइए। ठंडा नहीं लग रहा तब फिर भी घुस जाइए, ठीक है। खाइए पिए घर में सो जाइए, आधार बारिश 3 दिन से लगातार बारिश हो रही है।